अस्सलाम वालेकुम। एक और बहुत नायाब चीज़ आप लोग को बताने जा रहा हूँ। पसल के हवाले से एक फ्रूट के बारे में मुझसे पूछा गया कि जो अनार है और अंगूर है, चूँकि ये सीज़न होता है तो अनार का पसल के बारे में आपकी क्या राय है? तो याद रखें, आप कोई भी मेडिसिन यूज़ नहीं कर रहे और आपकी 2 से 4 पसल है या 6 है मैक्सिमम। इससे ज़्यादा है तो फिर वो इन्फेक्शन होती है, ज़्यादा हो जाती है और फिर उसका ट्रीटमेंट बाकायदा मेडिसिन से ही करना अच्छी बात है, ठीक है? अगर आपको न ये 2 से 4 नॉर्मल होती है। अगर ये मेडिसिन आपको ये मतलब आपको 2 से 4 पसल है, तो आप अनार का इस्तेमाल करें, 15 रोज़ अनार का इस्तेमाल करें, रोज़ाना की बुनियाद पर। यकीन मानें आपकी पस नील हो जाएगी, 1-2 पे आ जाएगी। बहुत अच्छा रिज़ल्ट है अनार का इस पसल के हवाले से। ठीक है, कई लोगों को क्रैनबेरी हो गई, स्ट्रॉबेरी हो गई, मुख्तलिफ इलाका जात में नहीं मिलती, अनार हर जगह से मिल जाता है। तो आप इसके दाने जो है वो ज़रूर इस्तेमाल करें। ये पसल का बहुत ही मुजर्रब एक चीज़ है, इस्तेमाल करके फ़ायदा उठाएँ। और कुछ नहीं कर सकते तो अल्लाह के बंदो अमरूद ही खाना शुरू कर दो। ये भी आपकी पस को बहुत कम करेगा। परहेज़ करोगे, पस कवर हो जाती है। शुक्रिया।